दो मेन बेयरिंग होते हैं वो चेंज होंगे। एक गैस किट होता है, जो पूरा गैस किट होता है वो चेंज होगा, और कोई इश्यू नहीं है। इसके अलावा इसमें और रानी भाई और क्या है? पिस्टन रिंग चेंज हो जाएगा। पिस्टन रिंग चेंज होगा, ये मेन बेरिंग कनेक्टिंग बेरिंग चेंज हो जाएगा। कनेक्टिंग बेरिंग और मेन बेरिंग, क्रैंक का मेन बेरिंग, क्रैंक का एक क्रैंक का मेन बेरिंग अच्छा आणि कनेक्टिंग बेरिंग चेंज हो जाएगा। ये चेंज हो जाएगा। हाँ, इसके बाद इसमें जो क्लच प्लेट है 60,000 अगर गाड़ी चल जाती है तो वैसे नॉर्मली घिस जाती है, बट पुराने जो ड्राइवर थे उन्होंने अच्छे से ड्राइव नहीं करने की वजह से पूरा क्लच प्लेट जल गया है। तो अभी ये 50 किलोमीटर भी चलने लायक गाड़ी नहीं रहा है, तो मुझे ये ज़रूरी था सारा कुछ चेंज करवाना, वरना मैं यहाँ से मूव नहीं कर पाता। मैं कैसे भी करके पैसों की व्यवस्था करके इसको ठीक करवा रहा हूँ अभी। एक तो क्लच प्लेट पूरा सेट आएगा, ये पूरा सेट आता है क्लच प्लेट का, अलग से प्लेट नहीं आती है इसमें, ये पूरा सेट आएगा एक। और क्या क्या होगा राणे भाई? ये इंजन का पूरा काम हो जाएगा। जिसमें पूरा इंजन का पूरा काम हो जाएगा, इंजन एकदम ओके हो जाएगा। उसके बाद कोई परेशानी नहीं रहने वाली, पूरा इंजन साफ हो जाएगा, नया डीजल ऑयल डीजल डलेगा इसमें। इससे पहले भी जो ये है डीजल फिल्टर वो फट गया था, तो ऑयल मेरे को डालना पड़ा था। डीजल फिल्टर जो होता है वो फट गया था, तो ऑयल मेरे को फिर से डालना पड़ा था। अगर वो मैं नहीं डालता तो इंजन सीज हो जाता, सीज हो जाता तो लगभग 1 लाख रुपए का खर्चा आता। अगर यही काम मैं शोरूम में जाता तो इसमें लगभग 40-50 हज़ार रुपये का खर्चा होता। बट मैंने अपने हिसाब से पैसों का जुगाड़ करके इसको करवा लिया है, क्योंकि ये मेरे लिए अभी मूविंग के लिए ज़रूरी। अगर मैं इसको टोचन करके इसको वहाँ पे लेके जाता तो मेरा 10-5 हज़ार वैसे ही ख़राब होने वाला था, कोई मतलब नहीं था। तो मैंने ये डिसाइड किया कि मैं इसको यहीं पे ठीक करवा लूँगा। मैंने 2-4 जगह मालूम किया, सारा करके जहाँ बेहतर हो सकता था वहाँ मैंने इसको ठीक करवाने का निश्चय किया। और ये गाड़ी आज रात तक ये पूरा ओके हो जाएगा, और परसों के दिन मैं कैंप में बराबर पहुँच जाऊँगा। मतलब 11 आज कितना 11 तारीख को कैंप में एकदम सुपरो ओके कंडीशन में होगा। उसके बाद इसमें कोई सर्विसिंग कोई कुछ करवाने का ज़रूरत नहीं है। ये सारा काम अंडर 20,000 होने वाला है, इससे सस्ता कहीं नहीं है। दिस इज़ द बेस्ट मैकेनिक मिस्टर राणे भाई, नो इशू।